स्वागत है दोस्तों आप सभी को एलेक्स टेक यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अगर आप यूज़ करते हो Realme C2 के मोबाइल, उस पर कीबोर्ड पे कैसे साउंड को एनेबल और डिसेबल करते हैं मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, नोटिफिकेशन बिल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे कोई भी वीडियो आप मिस ना करें। तो दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको आना है सिंपली मैसेज पर कोई भी एक मैसेज खोलने के बाद इस सेटिंग्स के सिंबल को क्लिक कर लेना है। इसको क्लिक कर लेने के बाद प्रेफरेंस में आ जाना है आपको। प्रेफरेंस पे आ जाने के बाद जैसे कि यहाँ पे की प्रेस है, तो दोस्तों साउंड ऑन की प्रेस को आपको सिंपली एनेबल कर लेना है, जैसे कि मैंने पहले कर चुका है। अगर आपने नहीं किया तो इसको आप एनेबल कर लीजिए। उसके बाद वॉल्यूम ऑन की प्रेसेस। तो दोस्तों, यहाँ पे जो वॉल्यूम ऑन की प्रेस है, इसको आपको आपके कस्टमाइज से आपको इंक्रीज डिक्रीज करना है, आप कर लीजिए। और उसके बाद आपको सिंपली ओके कर लेना है। तो दोस्तों, आप इस प्रकार अपने Realme C2 के मोबाइल पर मैसेज पर कीबोर्ड को साउंड एनेबल और डिसेबल कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर योर वॉचिंग।